शायद पहली नज़र में ये आपको मिट्टी या कोई देसी जुगाड़ लगे, लेकिन असल में ये कैलिफोर्निया की एक हाईटेक तकनीक है। यहाँ अक्सर आने वाले भूकंपों की वजह से घर बार बार टूटते हैं और बड़ा नुकसान होता है। इसी वजह से यहाँ अब 3D प्रिंटर में मिट्टी भरकर कुछ ही घंटों में पूरे के पूरे घर बनाए जा रहे हैं। ये घर गर्मियों में ठंडे और सर्दियों में गर्म रहते हैं, और अगर भूकंप में टूट भी जाएं, तो इंसानी जान को ज्यादा खतरा नहीं होता। अगर जानकारी जरा सी भी रोचक लगी हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो फटाफट। ऐसे और वीडियोस के लिए जुड़े रहो।